दोस्तों, यदि आपको डकार आती है, गला जलता है, नौजिया वोमिटिंग लगती है और गांव-गांव में कुछ औरतें होती हैं जिनको लगातार जैसे बाई कुछ लोग कहते हैं बाई आ रही है, लगातार वाह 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 करती रहती हैं, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी टैबलेट्स है जिसका नाम है गायनाटॉन 50 mg। जो कंटेंट है उसके अंदर ईटोप्राइड गायनाटॉन नाम है जो, और जो कंटेंट है ईटोप्राइड 50 mg। तो इसको एक गोली सुबह सुबह लेनी रहती है खाली पेट। इसके साथ में एक गैस की दवा कोई आप ले सकते हैं जैसे पेंटोपराजोल, पेंटाफ 40 या फिर पैंडी या फिर सायराडी, एक गैस की दवा। इसके साथ में ये भी ले सकते हैं गायनाटॉन 50 mg, ईटोप्राइड नाम से आती है। तो आपकी जो ढेकार या फिर गला जलता है, नौजिया वोमिटिंग लगती है, बाई आती है, ये सब दिक्कतें आपकी दूर हो जाएंगी। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग।